सहस्र जोजन पर भानु लील्यो ताहि मधुर फल जान। तुलसीदास जी उस समय बता दिए थे कि सूरज धरती से कितना दूर है? हाँ। तो खुद ही तो कभी मतलब वैसे रात कहाँ मतलब सोते कहाँ पे हैं आप? वो जीएसआई को ऑफिस देख रहे हैं अच्छा हाँ, वो ऑफिस तो पूरा देख रहा है, देख हमारा रहे हैं। दोस्त काम करता है उसमें। और पूरी का दुकान वहाँ पर है ना? हाँ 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 वहाँ हाँ पर हाँ। चौमिन की दुकान है ना? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। अच्छा वो लोग जहाँ पे सोता है वहीं पे अपना हाँ। समझ गया वो पीछे प्लास्टिक घेर के। हाँ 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 हाँ। ठीक है। वहाँ अब- बहुत पूड़ी खाए हैं।